दो एक्शन। दोस्तों, मैं डॉक्टर राजेश गोयल बोल रहा हूँ। मैं आपको आज जो आमतौर पे लोगों को खांसी, जुकाम, बुखार सर्दियों में हो जाता है उसके बारे में बता रहा हूँ। मोस्टली जो हम एज ए डॉक्टर मरीज़ों को दवाई देते हैं, फर्स्ट तो जो होता है वो जैसे एंटी एलर्जिक होती है, जो कोई भी सेट्रिजिन, लिवोसेट्रिजिन, लोरफास्ट वगैरह देते हैं। सेकंड जो हम देना चाहते हैं मरीजों को, वो एंटी इन्फ्लेमेटरी होती है, जैसे डिक्लोफेनेक सोडियम, पैरासीटामोल, निमोसलाइड। कई बार उसके साथ जैसे सिरेशियोपेप्टिडेस होती है, वो भी साथ में ऐड करते हैं। जो थर्ड लाइन होती है, जो इम्पोर्टेंट होती है, वो एंटीबायोटिक होती है। एंटीबायोटिक भी हम अलग अलग दे सकते हैं। अगर तो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग देना है या ज़्यादा प्रॉब्लम है तो सेफकोडॉक्सिन दे सकते हैं, सेफेक्सिन दे सकते हैं। अगर थोड़ा ठीक है तो अजिथ्राल या एमॉक्सिक्लेव वगैरह भी दे सकते हैं। जो आम पेशेंट्स मिस्टेक या गलती करते हैं, वो नॉर्मली बाज़ार से कफ सिरप ले लेते हैं पर एंटीबायोटिक छोड़ देते हैं, जिससे उनको नॉर्मली नहीं फ़र्क पड़ता। फिर वो पेशेंट डॉक्टर के पास जाते हैं तो अल्टीमेटली एंटीबायोटिक लेने से ही फ़ायदा होता है। थैंक यू।